अस्सलाम वालेकुम। कुकिंग विद अम्मी जान में मैं आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं आप सबको बताऊँगी जामुन का शरबत। ये मौसम गर्मा का फल है और ये शुगर के मरीज़ के लिए बहुत मुफीद है। तो इसे हम बड़े बच्चे सभी खाते हैं, लेकिन जो हमारे घर में ज़ईफ़ हैं, जिनके दांत नहीं हैं, तो उनको हमें चाहिए कि इसका हमें शरबत बना कर देना चाहिए। तो आइए हम बनाते हैं। इसके लिए जो चीज़: चीनी 4 टेबल स्पून, ब्लैक पेपर 1 टेबल स्पून और ब्लैक साल्ट 1 टेबल स्पून, और 1 प्याला क्रश किया हुआ बर्फ़ है। अब हमने इस तरह से कट करके इसको निकालना है। इसका बीज को भी हमने ज़ाया नहीं करना है। बीज को हमने प्याले में रखना है ताकि इसके पानी को भी हम उसमें डाल दें। अब आपको जिस तरह से आसानी हो निकालने में, आप उसको निकाल सकती हैं। बीज को अलग कर लें और इसके गुदा को अलग कर लें। अब गुदे को हम पानी में इस तरह से साफ़ कर लेंगे ताकि इसका जितना भी गुदा है इस पानी में आ जाए। अब फिर इसको हम बीज को अलग से रखकर सुखाकर इसका भी पाउडर बनाएंगे, और जो शुगर के मरीज़ हैं उनको हम इसका पाउडर भी दे सकते हैं। अब हमने इन तमाम गूदे को ग्राइंडर में डालकर ब्लेंड कर लेना है। अब देखिए 1 गिलास और मज़ीद पानी डालें। पहले मैंने 1 प्याली पानी डाला, अब दोबारा 1 गिलास पानी डाला, तो ये 2 गिलास हो गया। अब मैंने शुगर ऐड किया इसमें। अब ब्लैक पेपर 1 टेबल स्पून और 1 टेबल स्पून ब्लैक साल्ट है, और 1 नींबू है, इसको हमने निचोड़ कर इसमें डालना है। और ये क्रश किया हुआ बर्फ़ है, इसको भी हमने इसमें ऐड करके तमाम चीज़ों को ब्लेंड कर लेना है। अब ये देखिए इसका कलर भी कितना खूबसूरत आया, बिल्कुल पर्पल कलर। अब ये तैयार हो चुका। ये पूरा 4 गिलास तैयार है। तो हम आपको दिखाते हैं। ये देखें, अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ही लजीज हुआ है, बहुत ही अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप लोग भी इसको ट्राई करें, अपने बड़ों को भी दें, बच्चों को भी दें जो शुगर के मरीज़ हैं। अब दादी नानियाँ, उनके दांत नहीं हैं, वो चबा नहीं सकती हैं, तो आप उनके लिए शरबत बनाकर उन्हें दें। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, और मज़ीद वीडियो के लिए आप कुकिंग विद अम्मी जान को सब्सक्राइब करें, बेल का बटन ज़रूर दबाएं। अस्सलाम वालेकुम।